जैसे कि देखेंगे आज जो है मौसम बारिश का है और अक्सर बारिश के टाइम गाड़ी चलाते वक्त देखे होंगे कि शीशा जो होता है साइड मिरर उसमें जो होता है पानी लग जाता है तो जल्दी साफ नहीं होता है, छूट। लेकिन इसको आप लोग अच्छे से साफ कर सकते हैं। जो पानी का बूंद पड़ेगा तो पानी इस पर चिपकेगा ही नहीं। इसके लिए जो बच्चे हैं कुछ एक्सपेरिमेंट करेंगे, यानी कि साइंस की मदद से। क्या करेंगे बाबू, दिखाइए तो क्या लिया है। यहाँ देखेंगे तो ये आलू लिए हैं और आलू को काट दिए हैं। काटने के बाद से इस पर आप अच्छे प्रकार से रगड़ देंगे। इस सबके घर आलू मिल सकता है आराम से। शीशा उस पर भी रगड़ दीजिए, उस पर भी। और रगड़ने के बाद जो होता है इस पर जो पानी का बूंद पड़ता है ना तो वो चिपकता नहीं है, अच्छे से क्लीन हो जाता है। इसमें थोड़ा सा पानी गिरा के दिखाइए। पानी पानी आप देखेंगे तो ये पूरे देखिए अच्छे तरीके से आप देखेंगे तो इसमें देखिए पूरा फोन जो है दिख जा रहा होगा। कारण क्या होता है, आलू में टार्टरिक ऑक्जेलिक एसिड पाया जाता है, इसके कारण शीशा पर पानी नहीं चिपकता है। जी, पानी नहीं चिपकता है।